नमस्कार दोस्तों। मैं एक फिर आज वीडियो लेकर आया हूँ। ये मॉडल है सैमसंग का मॉडल है M01। तो इस मॉडल में मुझे चार्जिंग जैक लगाना है। तो सबसे पहले मैं इस फ़ोन को ओपन करूँगा, फिर जैक लगाऊँगा। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं इस फ़ोन को ऑफ़ कर लेता हूँ। कोई भी फ़ोन हो, ध्यान दीजिएगा, ऑन ऑफ़ करके ही उसकी बैटरी निकालिएगा। पॉसिबल यही रहे। तो चलिए सबसे पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। मैं वीडियो को फास्ट कर रहा हूँ। इसके पेज अब मैं जल्दी से ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले इसको मैंने ओपन कर लिया है। ये इसका चार्जिंग पत्ता है। अब देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये इसका जो चार्जिंग पत्ता है, इसमें जैक है। तो जैक ये देखने से फ़िलहाल तो सही लग रहा है, लेकिन कस्टमर की रिक्वायरमेंट पे मैं इसका जैक चेंज कर देता हूँ। मैं ऑलरेडी पहले चेक कर चुका हूँ, जैक जो है चार्जिंग नहीं ले पा रहा है। मैं कोशिश यही करता हूँ जैक जो है वो अच्छी क्वालिटी में डाला जाए, जिससे कि कस्टमर को बार बार शॉप पर आने की ज़रूरत ना हो। तो जब भी कोई आप जैक डालते हैं, सबसे पहले जो उसके प्रिंट होते हैं, जो उसके पिन होते हैं, उनको एक बार अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा। उसके बाद ही उसको रांगा करके तभी लगाइएगा, क्योंकि जो होता है वो उसको अच्छे से पकड़ लेता है रांगा। उस पर जैक के जो पिन होते हैं, उस पर क्या होता है कि कार्बन जम जाता है या डस्ट आ जाती है, जिससे कि जो रांगा होता है वो अच्छे से सोल्डर नहीं कर पाता। और जब जैक को हम चार्जिंग पत्ते पर रखते हैं तो डायरेक्ट मेल्ट होके पिघल लगता नहीं है। तो इसलिए मैं सबसे पहले रांगा कर देता हूँ जैक पर, ताकि वो बड़ी आसानी से होगा, वो हम आगे देखेंगे। तो मैं इसको सबसे पहले जो फाइल होती है उस पर सेट कर देता हूँ, जिससे कि मैं इसका जैक लगा सकूँ। तो ये सेट हो गया है। अब इसका जैक लगाते हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि कोई भी जैक हो, पहले उसे साफ़ करके फिर उसको रांगा कर दीजिए। हो गया अच्छे से। देखिए, जो जैक का रांगा होता है वो अच्छे से इसको सोल्ड कर दिया एक बार में ही। ठीक है दोस्तों, तो अब जैक लगाते हैं। जैक का जो टेम्परेचर है वो 360 के आसपास रखिएगा, और एयर है वो बहुत ही कम, लगभग 1 से 1.5 या 2 बस बहुत होता है। देखिए, इसका जो रांगा है वो ठीक है। अभी एक बार में ही जैक को पकड़ लेगा। बस हो गया। अभी मैं आपको इसका जो जैक दिखाऊंगा उसके प्रिंट दिखाता हूँ आपको। इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिएगा, डायरेक्ट मत पकड़ लीजिएगा।
देखिए दोस्तों, इसका जो जैक है हमें सोल्डरिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, और जो जैक और पिन, जो चार्जिंग जैक का जैक है होता है और जो चार्जिंग पत्ते का प्रिंट होते हैं, उसको कितना अच्छे से सफाई से इसने पकड़ लिया है। तो मैं इसे लगा देता हूँ। अब चेक करते हैं कि क्या ये चार्जिंग उठाता है कि नहीं उठाता। वैसे मैं श्योर हूँ उठाएगा ये चार्जिंग। ठीक है दोस्तों, तो ये चार्जिंग उठा रहा है। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये अभी फ़िलहाल 22% है। मैं थोड़ी देर वेट ज़रूर करूँगा कि क्या ये चार्जिंग इंक्रीज़ करेगा या नहीं। दोस्तों, मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ कि मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे कि अगर आप लोग लर्निंग पर्पज़ से हैं तो जो अभी नए नए इस प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं मोबाइल रिपेयरिंग के करने के पर्पज़ से, उन लोगों के लिए बहुत हेल्प हो सके। क्योंकि मैं कोई भी चीज़ बताता हूँ तो एक ही स्टेप बाय स्टेप करके बताता हूँ। कोशिश यही रहती है मेरी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ये 23% हो चुका है। मैं इसको थोड़ी देर और लगे रहने देता हूँ, जिससे कि देखा जाए कि क्या ये 24% तक होता है कि नहीं होता। इससे मैं श्योर हो जाऊँगा कि इसका जो चार्जिंग जैक जो लगा है वो बिल्कुल ओके की कंडीशन में है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए। जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो मोबाइल के पर्पज़ के लिए भी स्टडी कर रहे हैं उन पे शेयर कीजिए। और अगर कुछ आपको प्रॉब्लम हो रही तो आप मेरे को कमेंट भी कर सकते हैं। मैं उसका रिप्लाई आपको जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा। ओके दोस्तों,
तो दोस्तों अभी ये 24% हो चुका है।